दया, ए दया। हाँ बोलो टप्पू के पापा। ए टप्पू के पापा। क्यों 2 बार बोल रही हो? क्यों आपने 2 बार मेरा नाम नहीं लिया? मेरी माँ कहती है कि हमेशा पति के नक्शे कदम पर ही चलना चाहिए। दया। बोलो टप्पू के पापा। गीजर रिपेयर हो गया? वो मैंने टप्पू को भेजा था अब्दुल को बुलाने के लिए, पर अब्दुल तो वहाँ पर नहीं था। जब मैं टुवाल सुखाने के लिए बालकनी में गई तो अब्दुल तो सामने ही खड़ा था। तो मैंने अब्दुल को कहा, ओ अब्दुल, अरे गीजर खराब हो गया है, ठीक करने के लिए आ जाना। और तभी मुझे याद आया कि मेरा लाल दंतमंजन भी खलास हो गया है। तो मैंने अब्दुल को चिल्लाकर बोला, ओ अब्दुल। अरे तुम्हारा लाल पीला दंतमंजन की बात छोड़ो, मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दो। हाँ हाँ पूछो, आप तो कुछ भी पूछ सकते हो। आप तो मेरे पति हो, आप मेरी उम्र भी पूछ सकते हो, पर मैं आपको नहीं बताऊंगी। चुप। तुम सिर्फ मेरे सवाल का जवाब। पहले सवाल तो गीजर पूछो। रिपेयर हो गया? वो नहीं, तो बालकनी में मत जाना, तेरी बालकनी को मैं उठा के फेंक देता हूँ। बैठ जा, बैठ जा। और मुझे सिर्फ इतना बता, गीजर रिपेयर हुआ के नहीं, हाँ या ना? नहीं। चलो सीधा जवाब तो दिया। नहीं, नहीं। देखो मैंने तो अब्दुल को बुलाया था, पर अब्दुल नहीं आया, उसमें मैं क्या कर सकती हूँ? मैं अब्दुल थोड़ी हूँ। अगर मैं अब्दुल होती ना तो कब का गीजर ठीक कर दिया होता और आप गर्म पानी से नहा रहे होते। ओए ने टेस्ट थी। और फिर है ना, मैं बाथरूम के दरवाजे पर आकर ठक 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 करती और कहती, अरे चलिए टप्पू के पापा, कितनी देर नहाओगे? अरे सुनिए टप्पू के पापा। आपको नहीं, आप अंदर नहा रहे हैं ना, उनको बता रही हूँ। अरे टप्पू के पापा, अरे चुप करो पागल औरत। इनको क्या हो जाता है?